तत्पश्चात मध्य शिक्षा गुरुपाद पद्म नित लीला प्रविष्ण विष्णुपाद
आवार से ही गोविंद इतनी शांति सुख दिवे थे जिन्हें
তাকে পেতে গেলে কি করতে হবে? কলিযুগে হরে কৃষ্ণ হরে কৃষ্ণ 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 হরে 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 রাম হরে রাম জোর বলে রাম রাম হরে হরে আর বার জোর করে বলুন হরে কৃষ্ণ যারা উপরে আছে না সব নিচে নেমে আসো, এত তাড়াতাড়ি উপরে চলে যাচ্ছ কি করে? এক্সাম তো চলে গেছে, আমরা তোমরা তোমরা উপর চলে যাচ্ছ। এখানে এখানে একাদশ স্কন্ধ হলো, একাদশ স্কন্ধ কি যে কথা হে, হাম ইস জীবন মে কেসে ভগবত প্রাপ্তি কর সকতে, জীবনতে আমরা কি করে সেই গোবিন্দ কে পেতে পারি, এটা হলো একাদশ স্কন্ধ। এখানে ভাগবতে আগে কি দেখিয়েছে, বড় বড় রাজারা ছিল, আমাদের আর কতটুকু টাকা পয়সা আছে? হ্যাঁ, ধ্রুব প্রহ্লাদ অম্বরীশ মহারাজ ভরত মহারাজ বড় বড় রাজা ছিল, কিন্তু এই বিষয় ভোগ করে তারা জীবনে সুখ পাই, সুখ কখন পেল যখন গোবিন্দের ভজন করল। ইতনে বড়ে বড়ে রাজা লোক হে হ্যাঁ হামারা পাশ মে, আর হম কিতনে পয়সা কমা সকতে হ্যাঁ, ये लोग इतने बड़े बड़े धनी वाणी लोग हैं, इनको भी संसार में सुख इनको नहीं मिला। जीवन में सुख कब मिला? जब वो ठाकुर जी की शरण में आए, ठाकुर के चरण एलो तखन तारा सुख शांति पिए थे। ऐ जने तापर दशम स्कंध रे कथा, केवल कृष्ण कृष्ण गोविंद गोविंद रे कथा, एटाई होला हमर जीवन रे लक्ष्य। की लक्ष्य? गोविंद रे कथा ही जीवन रे जाते लक्ष्य। তব কথা মৃত জীবন, যদি আমরা ভগবান রে কথা শুনি, আগর হম ভগবান কি ভক্তি করতে হ্যাঁ, ভগবান কি কথা শুনতে হ্যাঁ, উসি মে হি জীবন মে শান্তি পাসো, উসি মে হি জীবন মে আনন্দ হ্যাঁ। এই জন্য দশম স্কন্ধে কেবল কৃষ্ণ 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 কথা শোনাল। এখন প্রশ্ন হচ্ছে, আবি প্রশ্ন আতা হ্যাঁ, আবি কৃষ্ণ মিলেন কেসে? কৃষ্ণকে আমরা কি করে পেতে পারবো? কৃষ্ণকে কি করে পেতে পারবো? এই জন্য যে একাদশ স্কন্ধেতে দ্বাদশ স্কন্ধেতে ভগবত প্রাপ্তি উপায় ওখানে বলেছে, কি করে জীবনে আমরা ভগবান কি পেতে পারি হ্যাঁ পেতে পারি, এলে হম কেসে ঠাকুর জি হমে মিলেগে। ইয়ে একাদশ স্কন্ধ মে এ সব কথা আতি হে, দ্বাদশ স্কন্ধ মে কথা আতি। এই জন্য এখানে প্রথম থেকে আরম্ভ করছে, নারদ প্রায় তিনি যখন ওনাকে যখন ইচ্ছা হতো না, আমি এক জায়গায় আমি থাকবো, এক জায়গায় আমি থাকবো, তিনি এক জায়গায় থাকতে পারেন, কেননা দক্ষ প্রজাপতি ওনাকে অভিশাপ দিয়েছিল, তুমি এক জায়গায় এক মুহূর্ত থেকে বেশি সময় থাকতে পারবে না, হ্যাঁ বেশি সময় থাকতে পারবে না। তাহলে কেন তিনি অভিশাপ দিলে কেন এক মুহূর্ত থাকতে পারবে না? কারণ হলো নারদ জি উনি অভিশাপ কেউ দিয়া হে, উসকা কারণ বতা হে, জব সৃষ্টি কা প্রারম্ভ হমে দক্ষ প্রজাপতি উনি পহলে মন সে সন্তান প্রকট হতা থা, ইসলিয়ে মন সে উনি 10,000 বচ্চোঁ কো জন্ম দিয়া, দে করকে পহলে নিয়ম থা সবকে সব গুরুকুল মে পড়নে জাতে থে, তো উনকো ভেজ দিয়া যাও বচ্চে গুরুকুল মে জাকর পড় করকে আও। লেকিন গুরুজি কোন হে বলে শ্রী নারদ জি, গুরু কে ছিল? নারদের মত গুরু, হ্যাঁ তার কাজ হয়ে গেল, নারদের মত গুরু হয়ে তো সব কাজ হয়ে গেল। নারদ মানে কি? নার মানে হলো রস, দ মানে যে রস কো প্রদান করতা, যিনি রস প্রদান করে, নার মানে আসক্তি, দ মানে সংসার রে যত আসক্তি কে যিনি নষ্ট করে দে, নার মানে হলো জ্ঞান, দ মানে প্রত্যেক জীব কো যে জ্ঞান প্রদান করতে, ইয়ে শ্রী নারদ জি হে। আগর নারদ জৈসে আগর গুরু আগর মিল গে তো কল্যাণ হয়ে যায়, তো আছেন তো এখন নারদের মতো যদি গুরু পিয়ে সেটা তো উদ্ধার হয়ে যাবে, এখন ওদের লেখাপড়া শিখা হয়ে গেছে, এখন ওরা বাড়িতে ফিরে যাবে। তখন নারদ বলছে, দেখো তুম লোক সংসার মে যা রে হো না, হ্যাঁ সংসার তে যাচ্ছ, দেখে শুনে যাও, দেখে শুনে সংসারের মধ্যে যদি সাঁতার কাটতে না জানো, যদি বেশি জল খালি যদি লাভ দিবে কি হবে, ও ডুবে মরে যাবে। এখানে সংসার করার আগে বলছে না, সংসার যাওয়া ন
ज्यादा लीन है लोगों को, संसार में आग जल रही है, संसार में आग जल रही है, संसार में छलांग लगाने से पहले पहले समझ लो कि संसार क्या है, उसको बाद में फिर संसार में जाओ, नहीं तो निकलना बड़ा कठिन है, नहीं तो निकलना बड़ा कठिन, नहीं तो संसार एक बार झुकी गए ना हार बेरो नहीं जावे ना शांत के बुतवा से ऐजने तीनी कुछ प्रश्न कर ले वो जो प्रश्न बोले चलो ऊपर थे के तो है वो ऊपर थे के एक प्रकार के तुम्हारा कूट प्रश्न, कूट प्रश्न अर्थ लो खूब गंभीर प्रश्न, वो प्रश्न बुझाई कठिन आते अते तीनी प्रश्न कर ले बोलो देखी এইরকম কোন একটি হংস আছে যে হংসটি বিচিত্র কথা বলে, এইসে কোনসা হংস হে তো বিচিত্র বিচিত্র বাত কেতনা হে, বলে গুরুদেব হংস কি বলে, হংস কি বলে বলে এইটাই তো কথা, এইরকম কি হংস আছে যে অদ্ভুত অদ্ভুত ও কথা বলে, বলতে পারো, বলে গুরুদেব বলতে পারো না, বলে এটা হলো আমাদের বেদ পুরাণ উপনিষদ गीता भागवत ये विचित्र विचित्र बात करता है, क्या बोलता है, बोले तुम्हारे ये घर नहीं, एटा तुम्हारे घर नहीं, एटा हैं तुम्हारे प्रकृत घर हलो तो गोविंद रे काछे, किंतु गोविंद के भूला जरूर किछु दिन रे जने तुम्हारे खाने ऐसे छ, शास्त्र क्या कहता है तुम्हारे घर नहीं हैं, भले जितने पैसा देकर घर क्यों नहीं बनाओ लेकिन यहां पर हम चिरस्थाई रूप में रह ही नहीं सकते हैं, इतनी ये संसार तुम्हारे छाती है अभी छोड़ना पड़ेगा, भले ही इतने सुंदर के घर बस नहीं बनाओ उस बात से अत एक घर छेड़े तुम्हारे प्रकृत घर जता हो प्रकृत बाट से जता हो, इतने भक्ति विनोद ठाकुर कहते हैं अगर हम पांच क्वेश्चन अगर हमारे जीवन में जगे, पांच प्रश्न अगर हमारे जीवन में जगता है फिर समझना तो हम इंसान है, लेकिन हम इंसान ही नहीं बुद्धवार से यदि पांचवी प्रश्न जीवन रे तादरे आते तबे मन करवे हमारा हला मानो तत्व हमारा मानो सुनना है, बोले की पांचवी प्रश्न, प्रथम प्रश्न हलो के हानि, प्रश्न क्या के हानि, मैं कौन हूं, दूसरा प्रश्न कोथाए छिला हम लोग कहां थे, तीसरा प्रश्न की करिते एथा एला क्या करने के लिए यहाँ आए, चौथा प्रश्न हैं मरार पर कुठाए जावो, आज जरा जरा गेलो ओरा सब कारा छिलो, यदि आमादरे होतो ओरा कुठाए गेलो तते ई संसार थाक तो तब जेते ही ना, किंतु गेलो कुठाए हैं के आमी कुठाए छिला की करिते एथा एला की बात काज करे गेला, मैंने क्या करके गए, हम मरने का बाद सब गए ना, हम भी जाना पड़ेगा, फिर इनको जो अपना अपना कह रहे हैं ये हमारे छेले ये हमारे मेन ये हमारे भासुर ये हमारे पति ये हमारे हैं पत्नी, तभी सब की एक लोग किए एक लोग हैं सब, फिर ये लोग थे कौन, हम जिसको अपना अपना कहते हैं अगर होते तो ये सब छोड़कर क्यों घर चले गए, ये सब छोड़कर गए क्यों हैं, इसलिए एनार प्रथम प्रश्न होलो एरकम कोन विचित्र जे हंस आसे विचित्र विचित्र कथा बोले, बोले हमारे वेद पुराण उपनिषद ये सब विचित्र विचित्र कथा बोले, की बोले हमारा जादरे के अपना बोले मन कर जी, बोले एरा केउ तुम्हारे नय, एना केउ तुम्हारे नय, केवल स्वार्थ जने एरा आसे, केवल स्वार्थ जने हे जने कृष्ण भजिवार तारे संसारी आईनो मिथे माया बदाया प्रीत समाहे हैं, अते हम संसार में क्यों आए, बोले कृष्ण भजन करने के लिए आए हैं, और ऐसे जे काज जन ऐसी ना उसको तो पीछे कर दिया, और जो करने के लिए नहीं आया उसमें घर में लग गया, संसार घर गृहस्थ के लिए नहीं आए उल्लग उसी में, और जो करने के लिए आए उसको कर दिया पीछे, और जो नहीं करने के लिए आए उसको कर दिया आगे, वाह संसार प्रगति इतने इनरा प्रथम प्रश्न होलो एरकम कोन विचित्र हंस आछे जो विचित्र विचित्र कथा बोले, एटा होलो की एटा होलो शास्त्र ग्रंथ,
द्वितीय प्रश्न, ऐसे कौन सा चक्र है जो चक्र को कोई नहीं घुमाते हैं, वो चक्र अपने आप घूम रहे हैं। से एरकम कौन एक चक्र आछे ये चक्र को केवल और घुराए वो चक्र ना निजे दे कुछ कोई चक्र निजे निजे चक्र ना घुरते आछे वो के घुरा से ना हैं। बोलो बेटा की चक्र बोलूं तो हैं हाँ, ऐसा हलो काल चक्र। ये चक्र को कोई नहीं घुमा रहे। हमारा जन्म नीला बड़ा होला लेखा पढ़ा सीखला बीए था हलो छेले मिले हो हैं धीरे धीरे चूल्टा और काल होते आरंभ कर लो चक्र मध्य देखा हर पाप शक्ति एक एक से दांत को हंसते आरंभ लो बास दो पास एक तीन पाप हो गए लो तापर बोल हरी हरी बोल बास से खत्म। ये चक्र को क्यों बुरा से ना लीजिए तेरे घर चे लीजिए तेरे की चक्र कौन जन्म लिया और कौन मारी लिया हैं। इसलिए कहते ऐसे कौन सा चक्र है जो चक्र को कोई नहीं घुमाते हैं वो चक्र अपने आप फिर ये काल चक्र है जिसको कोई घुमाते नहीं। जन्म किए बड़े हुए लिखा पढ़ा सीखे शादी शुदा हो गया नौकरी चाकरी किया दो चार बच्चे हो गए और उनको पालन करते करते राम नाम सत्य है कदि चक्र के घुमा छे ना एतना दुई प्रश्न काल के आदमी जिज्ञासा करो की के सुन ला हेरे को नए एकाने सुने दिए बस शेष कर दिया ठीक है जे हम काल के देखो के ए बोलते बारे नाम से तरीके की प्रश्न कर छे ठीक है जे काल के प्रश्न करो बोलते बारे में तो की के प्रश्न किस ताकिए देख छे मन भगवा नि की नहीं एकान यदि भूले गेले ने बाहर तक की के भूले सब कुल मन राखवा सब कथा की याद रखना कल मैं पूछूंगा नारद जी ने क्या किया प्रश्न किया ठीक है। इसलिए इनार ये तृतीय प्रश्न हुआ बोलो देखी ये रकम कौन एक गर्त आछे जे गर्तर मध्ये एक बार डूबे गए ना हार वो करते जो गया हम जागे ना बोल ऐसे कौन सा बील है जो बील में अगर एक बार घुस जाओ और निकलने का रास्ता नहीं मिलता है हैं। बोल ऐसे कौन सा बील बोलिए घर के लिए ये संसार मना है अगर लेखा पड़ा अगर सिद्धि आई ना शांति पाओ खाते हो बोलो ना पिए था कर ले शांति हाल तापर बोलो ना तापर बोले छेले में बोले बोले काज का शेष हो गया छेले में हो ही गलो बोले इधर बड़ो कर दिले बोले काज का शेष हो बड़ा हो ही गलो बोले इधर वो पिए था दी चाहे तादरे वो पिए था दी दिलो क्यों तब वो काज शेष हो ना उस बार चल तो মানে হলো ছেলেটাকে যদি তাকে একখানা চাকরি দিয়ে দিতে পারি আর কোনো সমস্যা থাকবে না চাকরি দিয়ে দিল বলে এখানে ছেলে মেয়ের সন্তান হচ্ছে না যদি এটা নাতিপতি হয়ে যায় নাতিপতি হয়ে গেল বলে এদের একটু বড় করে হ্যাঁ এই যে নে দেখবেন এরকম করতে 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 যত আমরা চেষ্টা করি ওখান থেকে বেরোব তত যেন তার মধ্যে আমরা ঘুরে যাচ্ছি আর বেরোনোর রাস্তা পাচ্ছি না। মনে করছিলাম ছেলে মেয়েদের বিয়ে থা হয়ে গেলে বোধ হয় চিন্তা নেই আজ মানে বিয়ে থা হয়ে গেছে না বাড়িতে বউ মা আছে যে ঝগড়া হতে আরম্ভ হয়ে গেছে হ্যাঁ আর ছেলে আর কথা শুনে না আর এদিকে এদিকে আগে একটু সৎসঙ্গে যেতাম আর যাবে থেকে বউ মা বিয়ে হয়েছে না একটু তো নাতি হয়ে গেছে আর বউ বলে বউ মা বলে বুড়ি কোনো কাজ কম নেই সারাদিন ঘুরি বেড়াচ্ছে নাতি বুদ্ধি দেখতাম না সৎসঙ্গে দৌড়াচ্ছে তখন আর কথা মুখ হ্যাঁ ঘুরিয়ে কথা বলবে আর অন্যটা খেতে দিবে না বুঝতে পারছো তো আর খাওয়া বুড়ো বুড়ি ঘুরি বেড়াচ্ছে ধামে ধামে ঘুরি বেড়াচ্ছে কোনো কাম টাম নেই ইয়ে বুড়ো বুড়ি ঘুরি বেড়াচ্ছে সব এটা হয় কিনা বলে দেখি এখানে হাম সোচতে হ্যাঁ সংসার মে হ্যাঁ জিতনে সংসার মে হাম সোচতে হ্যাঁ জলদি সব বচ্চোঁ কো শাদী দিলা দেঙ্গে নৌকরি চাকরি দিলা দেঙ্গে हमको फ्री हो जाएंगे हैं। लेकिन जितने हम कोशिश करते हैं उससे निकलने के लिए उतना ज्यादा हम चल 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 में फंसते जा रहे हैं। बेटा बेटी की शादी हो गया सोचते हैं हम हो गए अभी कोई चिंता नहीं घर में बहू आ गई वे लड़ाई झगड़ा शुरू हो गई फिर उसके बाद में बच्चे हो गए तो बोले टुकड़ा टुकड़ी का कोई काम नहीं धाम में घूमते रहते हैं है? बच्चों को पकड़ना नहीं पड़ेगा बच्चों को देखना नहीं पड़ेगा ये धाम में घूमते रहते फिर तो तुमको ताना मारना शुरू कर देंगे हैं ताना मारना शुरू कर देंगे। इसलिए इस संसार ये ऐसे के बील है जो बील में एक बार घुस जाओ ना
आर निकलने का रास्ता नहीं मिलेगा। एक बार ढुकेंगे ले संसारी आर पाटा बेर करते बारे में ना मरार आगे पर जन्तो ये संसार तुम्हारे छाड़ में ना मरार आगे पर जन्तो संसार छाड़ में ना तुम्हारे की हैं छेड़छाड़ ये बोले ना छेड़ काज कमाई नहीं देखा ना हैं बोमा गर्भवती आर घरे नाती तो कि बस संसार में दे एक हाल एक नेट गर्त जार में ढुकले हर परिवार को ना रास्ता पाव जाए ना मदर तृतीय प्रश्न बोलो बोलो तो कि एक मो कौन एक टी नदी आचे जे नदी टी एक संगे दुई टी के प्रवाहित होचे वो नदी एक संगे दुई टी के प्रवाहित होचे बोले गुरुदेव नदी तो एक टी के जल जाए नदी देखे सन तो जल एक टी के जाए ना एक संगे दुई टी के जल जाए एक टी के जाए এখানে এনার প্রশ্ন হলো এইরকম কোন নদী আছে যে নদীটি দুই দিকে যে নদীটি প্রবাহিত হচ্ছে বলে ওইটা কি বলে জন্ম আর মৃত্যু জন্ম আর মৃত্যু যে জিজ্ঞাস করায় কত বর্ষ হলো মোচ হাত দিয়ে জানো আমি পঞ্চাশ বর্ষের হয়ে গেছি হ্যাঁ মোচে হাত দিয়ে বলে পঞ্চাশ বর্ষের হলে না তোমার পঞ্চাশ বর্ষ শেষ হয়ে গেছে পঞ্চাশ বর্ষ তোমার শেষ হয়ে গেছে বলে ছেলেটা বড় হচ্ছে কেউ বড় হচ্ছে না সবাই ছোট হচ্ছে পঞ্চাশ বর্ষ হয়ে গেল মানে কি যদি সত্তর বর্ষ থাকবো পঞ্চাশ বর্ষ আমাদের ওখান থেকে পঞ্চাশ বর্ষ সেখান থেকে চলে গেল আর বিশ বর্ষ থাকলো আর কুড়ি বর্ষ বাকি থাকলো এই জন্য আমরা কেউ বড় হচ্ছি না কি হচ্ছি আমরা ধীরে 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 আমরা ছোট হয়ে যাচ্ছি একদিকে একদিকে যত বয়স হতে যাচ্ছে একদিকে তত বয়সটা কম হতে যাচ্ছে একদিকে বয়সটা বেশি হতে যাচ্ছে আর একদিকে কি হচ্ছে বয়সটা কম হতে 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 যাচ্ছে হ্যাঁ यहां पर प्रश्न करते हैं बताओ तो ऐसे कौन सा नदी है जो एक साथ में दो तरफ में बहती है बोले ये जन्म है और ये मृत्यु है जितने हम बड़े होते जा रहे हैं हम बड़े होते नहीं जा रहे हम सबके सब छोटे होते जा रहे सबके सब हम छोटे धीरे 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 छोटे होते जा रहे इसलिए उनका फिर प्रश्न करते बोले ये बताओ तो परम पिता जी का आदेश क्या है पितार की आदेश हमारे प्रति पिताजी की आदेश हमारे दिए छे बोले बाबा तो बोल चीज पढ़ा लिखा बड़ा सीखे आसो बोले ये पिता नहीं ये तुम्हारे प्रकृत पिता नहीं तुम्हारे जो परम पिता जो परमात्मा भगवान जिन्हें की आदेश दिए छे जो हमारे परम पिता जो भगवान है उनका क्या आदेश है बोले उनार एक ही मात्र आदेश होलो स्मर्तव्य सततम विष्णु पी स्मर्तव्य न जातु जिसका उनार एक ही आदेश होलो सब समय ताके स्मरण करे सब समय ताके बोले हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम ¿Qué es lo que
কোন একটা নারী আছে, স্ত্রী আছে, ও প্রত্যেক ঘরে ঘরে ঘুরে বেড়ায়, প্রত্যেক বাড়িতে বাড়িতে ও ঘুরে বেড়ায়, হ্যাঁ প্রত্যেক বাড়িতে বাড়িতে ঘুরে বেড়ায়। এইরকম একটি আবার স্ত্রী আছে যে স্ত্রীকে না কেউ বিয়ে করতে চায় না, ওকে কেউ বিয়ে করতে চায় না, কিন্তু জোর জবরদস্তি সবাইকে বিয়ে করছে, বুঝতে পারছে? ওকে বিয়ে করতে কেউ চায় না, কিন্তু ও কাকে ছাড়ে না, যাকে পারে না তাকে জোর করে আলিঙ্গন করে। কাতে এইসে কোন সা স্ত্রী হে জিসকো কোই সাধি নেই করনা চাহতা হে, লেকিন নেই চাহনে পর ভি ও জোর জবরদস্তি পকড় কর সবকো সাধি কর লেতা হে। এইসে কোন সা ও স্ত্রী হে? বলি ইয়ে মৃত্যু, ইয়ে মৃত্যু। বলো কোই মরনা চাহতে হো? বলো কোই কোই মরনা চাহতে হো? মরনে কা নাম শুনতে হি হাম ঘবড়া উঠতে, ভাইয়া আপ নেই মরেঙ্গে, হাম নেই মরেঙ্গে, লেকিন মরনা পড়েগা কি নেই? মরনা পড়েগা কি নেই? পড়েগা, কি কিসি কো নেই ছোড়েগা। ইয়ে জো কাল হে না, নেই চাহনে পর ভি সবকো জোর জবরদস্তি পকড় করে কো শাদি কর দেতে, সবকো পকড় করে কো। হ্যাঁ বলে এইরকম কোন একটা স্ত্রী আছে যাকে কেউ বিয়ে করতে চায় না, কিন্তু জোর করে সবাইকে বিয়ে করতে, এটা হচ্ছে কে? বলে এটা কাল, এটা হলো মৃত্যু। বলুন কেউ মরতে চাও? কেউ মরতে চায়? বলো কে মরতে চায়? মরার নাম শুনতেই আমরা তো ভয়ভীত হয়ে যাই, কিন্তু সবাইকে মরতে হবে কিনা? বলো মরতে হবে কিনা সবাইকে? হ্যাঁ সবাইকে একদিন মরতে লাগবে, সবাইকে মরতে হবে। এইজন্যে এইজন্যে শ্রী একাদশ স্কন্ধতে এখানে, হ্যাঁ এটা হলো মুক্তির উপায়, তাকে কি করে আমরা পেতে পারবো? যে একাদশ স্কন্ধ হে হাম ভগবত প্রাপ্তি জীবন মে কেসে কর সকতে হ্যায়, ক্যুঁকি জীব জব তক ভগবান কো প্রাপ্ত নেহি কর লেতে হ্যায় তব তক জীব তুমি সংসার সে উদ্ধার হোই নেহি সকতে হ্যায়, জব উনকো প্রাপ্ত কর লেঙ্গে তার জীবন মে সারি সুখ শান্তি আনন্দ জীবন মে সব খুশিয়ালি প্রাপ্ত হয়ে যায়। ইসলিয়ে ইয়ে একাদশ স্কন্ধ, হ্যাঁ একাদশ স্কন্ধের কথা আজকে শুনবো, একটু একটু শুনবো, অনেক টাইম হয়ে গেছে। হরে কৃষ্ণ। বলে এক সময় কি হয়েছে দ্বারকাতে, এক সময় শ্রী বসুদেব মহারাজ দেবকী কৃষ্ণ বলরাম কৃষ্ণের যত পাটরাণী আছিল 16,108 পাটরাণী, তারা একটি যজ্ঞ করছিল, ওই যজ্ঞের নাম হলো বিশ্ব শান্তি মহাযজ্ঞ। কি নাম ওর? বলো কেউ বিশ্ব শান্তি মহাযজ্ঞ, মানে আমাদের বিশ্বে শান্তি কি করে পাওয়া যায়, জীবনে শান্তি সুখ কেসে মিলেগা, ও যজ্ঞ কর রহে থে জিসকা নাম বিশ্ব শান্তি মহাযজ্ঞ। যজ্ঞের একটি নিয়ম হলো জপর কে তো পূর্ণাহুতি না হয় মাঝখানে যজ্ঞ বন্ধ করতে নেই, তো যজ্ঞের ফল পাওয়া যাবে না, জব তক পূর্ণাহুতি নেই হতা হয় বীচ মে যজ্ঞ কো বন্ধ নেই করনি চাহিয়ে। জব যজ্ঞ হো রহি থি তব উতনে মে দেখা ও আকাশ সে এক জ্যোতি কো উতরতে হুয়ে, হ্যাঁ সবকে সব উপর দেখনে লাগে, ভাইয়া ये ज्योति कहाँ से आ रहा है? वो ज्योति जब धीरे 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 नीचे आया, उन्होंने देखा कोई एक इंसान है, लेकिन वो ज्योति जब एकदम नीचे आ गया वो इंसान नहीं, देखा श्री नारद। अभी नारद जी को देखते ही है एक ज्योति का देखो धीरे धीरे नेमे आते देख लो एक मानुष है, बताओ एक तो जो पूरा नीचे नेमे इससे ना बोले ये ज्योति नहीं नारद ऋषि। अभी नारद को देखते ही इतने में वसुदेव महाराज कृष्ण खड़े हो गए, बोले यज्ञ बंद करो, यज्ञ बंद करो, यज्ञ करने का कोई जरूरत नहीं, यज्ञ का जो फल है वो साक्षात रूप से संत रूप में आ गए। माने जब नारद तीन एले कृष्ण वसुदेव दाड़ी गए थे, बोले यज्ञ बंद करो, यज्ञ कराने कौन दरकार नहीं, আমরা চার জনে যজ্ঞ করছিলাম না, ওই যজ্ঞের ফলটা কি হয়েছে সামনে, ওই যজ্ঞের ফলটাই সামনে এসে গেছে, যজ্ঞ করা বন্ধ দরকার নেই, যজ্ঞ কে বন্ধ করতাম। হ্যাঁ এখন যে সিংহাসনে তিনি কৃষ্ণ নিজে বসতে সেখানে তিনি নারদকে বসে দিয়েছে, নিজে স্বয়ং বসুদেব মহারাজ কৃষ্ণ বলদেব প্রভু নিজ হাতে গোবিন্দ নারদের চরণ ধুয়েছে, চরণ ধুয়ে ভগবান বসুদেব মহারাজ তারা চরণামৃত নিয়েছে, আর ওই চরণামৃতকে সম্পূর্ণ দ্বারকাতে শান্তি জল রূপে তিনি ছিড়কাও করছেন, ছিড়কিয়েছেন আমাদের দেশে শান্তি সুখ হোক। কেননা বলে শুদ্ধ ভক্ত
चरणरेणु भजनानु कोला भक्त सेवा परम सिद्धि प्रेमलती कर मोला शुद्ध भक्त चरणरेणु भजनानु कोला। देव जब से नारद जी आए चक्के को बंद करवा दिया, शिष्य सिंहासन में कृष्ण बैठते थे उनको बैठा दिया, उनका चरण को धोए, शरणामृत लिया, उनका चरणामृत को द्वारका में शांति जल रूप में छिड़काव करवाया। क्यों? शुद्ध भक्तों का जो चरण धूली है वो भक्ति देने वाले, और शुद्ध संतों का चरण में इतने शक्ति चरणामृत में, अगर राज्य में उनका चरणामृत छिड़काव हो ना, जितने अशांत दुख कष्ट सब दूर हो जाएगा और कृष्ण भक्ति मिलेगा। कृष्ण भक्ति मिलता है, इसलिए नरोत्तम दास ठाकुर कहते हैं, ठाकुर भई स्नव पद अव निरसो संपद। सुना भाई हैया एक माना वैष्णव चरण जल प्रेम भक्ति दीते बल आर के नाहे बल पंत। नरोत्तम दास ठाकुर कहते हैं वैष्णव का जो चरणा मिलते हैं, जो चरण है, कहते पृथ्वी का संपत्ति क्या है, बोले संतों का चरण है। पृथ्वी का सबसे बड़ा संपत्ति संतों का चरण और संतों का कृपा। इसलिए अगर यहाँ प्रश्न होता है, यहाँ पर इतना बड़ा यज्ञ कर रहे थे जिसका नाम विश्व शांति महायज्ञ, यज्ञ का नाम क्या था? किसी लोग बोला विश्व शांति महायज्ञ। और जहाँ पर कृष्ण स्वयं हृदय प्रभु स्वयं वसुदेव महाराज, लेकिन श्री नारद जी आए तो यज्ञ को उन्होंने बंद करवा दिया, बोले यज्ञ करने का कोई जरूरत नहीं, क्योंकि यज्ञ का जो फल है वो साक्षात रूप में यहाँ प्रकट हो, इसलिए यज्ञ करने का कोई जरूरत नहीं। प्रश्न यहाँ पर होता है, भैया साधु आपके तो ऐसे क्या चीज मिला है जो इतने बड़े यज्ञों को बंद कर दिया, कारण क्या? बोले कारण है यज्ञ का नाम था विश्व शांति महायज्ञ, मतलब हमारे विश्व में शांति कैसे हो, जीवन में शांति कैसे मिले। मतलब जीवन में शांति कैसे मिलेगा, शांति कैसे मिलेगा, मतलब जीवन में, तब भी जीवन में शांति मिलेगा, तमेव शरणं गच्छ सर्व भावेन भारत तत् प्रसादात् परां शांति स्थानं प्राप्स्यसि शाश्वतम्। कृष्ण कहते हैं जब तक जीव भगवान की शरण में नहीं जाए ना, जीव को शांति नहीं मिलेगी। कृष्ण कहते जीव जो मेरे शरण में आए, मेरी भक्ति करे, मेरे को भजन करे, तभी जीवन में परम शांति और परम सुख तभी मिलता है। बुझे तो बोले शांति सुख हम बाबो जब हम गोविंद शरण तार जब हम भक्ति करबो, तार भक्ति छाड़ा जीवन शांति सुख होते पार। भक्ति द्वारा भगवान पाव जाए, भगवान की करे पाव जाए, भक्ति द्वारा ताकि पाव जाए। प्रश्न होते भक्ति भगवत भक्त संगे न परिजाए, भगवत भक्ति पेते गेले भक्त संगे भक्ति हवे। चोर रे संगे बसले की हो जावे चोर, आ जरा मद खाए और बसले की हो जावे मदखोर हो जावे, जरा गांजा खाए तादर संगे बसले की हवे गांजा खोर सब खोर खोर, ए जने गांजा खोर हो जावे, ए जने आपने चार संगे बसवे ना और धीरे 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 गुमगुल धीरे धीरे संक्रमित हो। आज यदि भक्त तेरे संगे बस की हो जाओ भक्त हो जाओ, ए जने तो समाज रे भक्त संग होई छे, ए जने तिलक माला कंठी धारण करे आर कुठाय बांग्ला देके दौड़ी दौड़ी प्रताप ने देके छे। कार संगे वैष्णव तेरे संगे, वैष्णव तेरे संगे, अतः वैष्णव दंडित की कृपा ना होए ताले जीवन को अपना भक्ति पेटे बार होना। यहाँ प्रश्न होता है जब तक हृदय में भगवत भक्ति उदय नहीं हो तब तक भगवत प्राप्ति नहीं, और जब तक भगवत प्राप्ति नहीं होता है तब तक शांति सुख नहीं मिलेगा। लेकिन भक्ति मिलेगा कहाँ से? बोले भक्ति तभी मिलेगा
भक्तों का संगत से ही भक्ति मिलेगा। जिसको साथ में तुम बैठोगे वैसे बढ़िया हो, शराबी के साथ में तो शराबी, जुआरी के साथ में जुआरी, और चोर के साथ में चोर, और भक्तों के साथ में बैठोगे तो क्या बन जाओ, भक्त बन जाओगे ना। तभी तो भक्त बनोगे, भक्त संगत से ही भक्ति मिलता है। इसलिए कृष्ण भक्ति जन्म मूल है साधु संग, कृष्ण भक्ति जन्म मूल है साधु संग। कृष्ण भक्ति का जन्म मूल कहाँ से, बोले साधु संग से ही भगवत भक्ति मिलेगा। अतः जब श्री हमारा जत्तो साधन भजन करती, जत्तो साधन भजन करती, इतने मूल लक्ष्य हो लो, जत्तो बड़ा साधु संग जीवन है ना, जत्तो बड़ा साधु संग करवो, तादर संगरे प्रभाव से हमारा से भगवत भक्ति तार संगरे प्रभाव पर भक्ति। जितने बड़े संतों का हम संग करेंगे उतना जल्दी हृदय में भगवत भक्ति हृदय में तभी संचार होता है, भगवत भक्त के संग बगैर। इसलिए श्री भरत महाराज जी बोलते, बोले रघुगणी न तपस्या न जाति न इजया निर्पाप न क्रियात्वा नैव छंदसा नैव जलाग्नि बिना महत पदो रजो विषकम। जड़ भरत महाराज यहाँ कथन बोलते, रघुगण महाराज जी बोले, रघुगण महाराज रघुगण न तपस्या, यदि कई बोले आप तपस्या करते करते गोविंद के पी जाओ, बोले जब तो तपस्या तुम्हें करो गोविंद पावे ना, ना इज्जय या सारा दिन यदि लेखा बड़ा सीखी ना, यदि लेखा बड़ा सारा दिन सके ताते ही भगवान पी जाओ, बोले लेखा बड़ा सीख ले भगवान के पेट बार में ना, बोले नहीं वह छंद सा, यदि कहे बोले वेद पढ़ते पढ़ते भगवान के पी जाओ, वेद कब तो पढ़े उल्ट रास्ता चल चे नास्तिक बात इन सृष्टि कर चे। हाँ एक आर्य समाज ही आते हैं, हाँ आर्य नहीं अनार्य समाज ही है, तरफ वेद के बोले पढ़े वेद की माने, और जब तो नास्तिक भगवान ठाकुर ठाकुर की चुई किचू माने ना, अच्छा वेद पढ़ते पढ़े किचू है बिना है नहीं बस जलाग्नि, यदि कहे बोले सारा दिन जल अग्नि के पूजो कर वो, बोले ताते हो भगवान पावे ना, बोले सन्यास नहीं ना वो, बोले ताते हो तुम भगवान पावे ना है, बोले तुम तो बोलते किचू ही करा है ना तो हवे डाकी करे, बोले बिना महत पद और रजो जे पर तो शुद्ध वैष्णव के संग ना करे, शुद्ध भक्त संग ना है, तुम्हें चा किचु कर दिया ना के ना तुम भगवान के पेते पार बिना। देखा यहाँ पर कहते हैं रघुगण महाराज को भरत महाराज कह रहे हैं, बोले देखो वेद पढ़ने से भगवान नहीं मिलते, जल अग्नि की पूजा करने से भगवान नहीं मिलते हैं, सन्यासी बन जाने पर भगवान नहीं मिलते हैं, पर भैया मिलते हैं कब, बोले मिलेंगे तभी बिना महत पदो रज अभिषेक, जब तक किसी महत महापुरुष वैष्णव का शरण में नहीं जाएंगे, भक्तों का संग नहीं करेंगे, भले ही जो कुछ कर लो लेकिन भगवत प्राप्ति नहीं हो सकता। इसलिए यहाँ पर श्री नारद जी, जब श्री नारद जी आए यहाँ पर भगवान कृष्ण वसुदेव महाराज खड़े हो गए, बोले यज्ञ बंद कर दो, यज्ञ बंद कर दो, यज्ञ करने का जरूरत नहीं, बोले क्यों, बोले नारद संतो दर्शन हो गए, जैसे आकाश में सूर्य उदय पर अंधकार अपने आप हट जाती है, अगर जीवन में जब हम शुद्ध भक्तों का संग करते हैं, इसलिए बोले गंगार परस है ले, तब बोलो बसते पावना दर्शने पवित्र कर, हे तो मार्गो ना हे वार करुणा कर, गंगा में स्पर्श करने पर गंगा पवित्र करती है, लेकिन वैष्णव दर्शन मात्र से ही, बोले पुंस अखनो सवितुर यथा, जैसे सूर्य उदय होने पर अपने आप सारे अंधकार दूर हो जाती है, उसी तरह जब कोई वैष्णव दर्शन हो जाए, जब एक शुद्ध वैष्णव
ऐसे हाथ उठा करके हितारी गौर प्रेमा देह देह
बसति संगे राधे। ओ हे वैष्णव ठाकुर दया रसागर हृदय से करुणा करी। कृष्ण से तो मार कृष्ण जी से पार तुमर सकति आते। अमित सागर कृष्ण कृष्ण बलि हरि तव पाछे पाछे। ओ हे वैष्णव ठाकुर दया सागर हित से करुणा करि। कृष्ण से तो मार कृष्ण जी से पार तुमर सकति पशु पाकी हो जन्म ग्रहण करो तुम्हारे मानव जन्म पावर तुम पर काज कर लेना।
ওই খেয়ে দিয়ে দু চারটা সন্তান জন্ম দিয়ে তাদের বড় করতো ছেড়ে দিছো, এইটাই তো করছো বেশি কি করছো? এগুলো কুকুর শুয়োর গাধা কি করে না, এক সঙ্গে সে কত বাচ্চা জন্ম দিচ্ছে তাদের পালন করে ছেড়ে দিচ্ছে, আর তুমি কি করলে? আচ্ছা তুমি যাও ওই পশু হয়ে থাকো, তুমি ওই পশু হয়ে থাকো, আগে জীবন মে ভজন নেই করকে এসে বিতা দিয়া তো আগলে জীবন মে হমে ফের ঠাকুর জানোয়ার জন্ম দে, যাও ওই গদ্ধে কুত্তে হোকর রাও বড়িয়া উসি জীবন মে ওই পর রাও। হ্যাঁ এই জন্য দুর্লভ মনুষ্য জন্ম, কিন্তু মনুষ্য জন্ম তো দুর্লভ, মানব শরীর দুর্লভ, মনুষ্য জন্ম তেহি নাম ক্ষীণ ভঙ্গুর, এক তো দুর্লভ কিন্তু মানব শরীরটা কি রকম বলে কমল ধল জল জীবন টলমল ভজম হরি পদনি তিরে, এক তো মানব শরীর দুর্লভ হে লেকিন ই মানব শরীর কেসে উদাহরণ দেতে হ্যায়। ভক্তি বিনোদ ঠাকুর জি কমল কা পত্তে কে উপর জিসে পানি রখো কিসি সময় মে ভি পানি গির সকতা হ্যায়, পানি কা জিসে বুলবুলা হোতা না ছট বনতা হ্যায় জল খতম হো জাতা হ্যায়, এইসে হি কহতে নিঃশ্বাস সে নয় ভি বিশ্বাস সে কদা রুদ্ধ হো সকতি, ইয়ে নিঃশ্বাস মে কোই বিশ্বাস নেই কর সকতে হ্যায়, কব ইয়ে নিঃশ্বাস সে বন্ধ হো জায়েগা না, কোই ঘাট নেই হ্যায়, यहीं पर बैठ बैठ कर स्ट्रोक हो सकता है, यहीं पर बैठ बैठ करके स्ट्रोक हो जाएगा तो यहीं बैठ कर जीवन खत्म है। इतने निश्वास रे मतलब कौन विश्वास नहीं है कौन ये श्वास रे बंद हो जावे, इतने क्षण भंगुर हमले तथापि दुर्लभ मन्नी वैकुंठ प्रिय दर्शन, एक तो मानव शरीर दुर्लभ है, द्वितीय क्या है दूसरा क्या चीज है एक तो दुर्लभ फिर कहते भगवत दर्शन से भी ये भक्त दर्शन दुर्लभ, भगवत दर्शन से भी भक्त दर्शन दुर्लभ है, हैं भगवत भक्त संग से भी भगवान का दर्शन से भी भक्त दर्शन दुर्लभ है। क्यों? जैसे ठाकुर जी यहाँ अंदर में बैठे वो क्या हमसे बात कर रहे हैं, ठाकुर जी बात कर रहे हैं हमसे, बोलते हैं भैया उधर क्यों जा रहे, इधर आओ मेरी दर्शन हो दुर्लभ है ना, ठाकुर तो भीतर बसी आ কিছু কথা বলছে, মাংস খাবে না, মাংস খাবে না, ডিমটা খাবে না, পেঁয়াজ রসুন খাবে না, মদ খাবে না, গলার মধ্যে তুলসী মালা ধারণ করো, তিলক লাগাও, ঠাকুর বলছে আমাদেরকে, ঠাকুর বলছে কথা বলছে তোমাদের সঙ্গে না, ঠাকুর কথা বলছে না, কে কথা বলছে? বৈষ্ণব ঠাকুর, এক ঠাকুর তো ও ঠাকুর আর দ্বিতীয় ঠাকুর কি? বৈষ্ণব ঠাকুর। আমাদের সঙ্গে কে কথা বলে? বৈষ্ণব ঠাকুর তিনি কথা বলছে, বৈষ্ণব লোক হি হমসে বাত করতে, ঠাকুর জি বাত নেই করতে, এই জন্য যখন ভগবানের কোন জীবের প্রতি পূর্ণ কৃপা যখন হয় না, যখন আমরা সাধু দর্শন পাবো, যখন সাধু দর্শন করব মনে করবে ঠাকুরের পূর্ণ কৃপা তার হয়েছে, আর জীবন যদি সাধু দর্শন না হয়েছে মনে করবে ঠাকুরের আমার উপর কৃপাই নেই, যত তার পুজো করে না কেন ঠাকুর তোমার কল্যাণ করলে তিনি ওই বৈষ্ণবের কাছে পাঠাবে, যাও ওই খানে যাও, ওইখানে গেলে তোমার কল্যাণ হবে, আমি তোমার কল্যাণ করতে পারবো না, বুঝতে পারছেন তো? এই জন্য নারদ ঋষি বলছেন সর্বশ্রেষ্ঠ বস্তু হলো বৈষ্ণব দর্শন, আজকে আমাদের ভাগ্য উদয় হয়েছে কেন, নারদের দর্শন পেয়ে গেছে, আজ আমার ভাগ্য উদয় হয়ে গিয়া কেউ, আজ আমি বৈষ্ণব দর্শন মিলা হে সার যজ্ঞ বন্ধ করে দিলে, তখন তিনি প্রশ্ন করছে আমি জীবনে শান্তি কি করে পাব, আত্মার শান্তি কি করে পাব, হ্যাঁ উনি প্রশ্ন কিয়া হে আত্মা কো শান্তি কেসে মিলেগি, জীবন মে সুখ শান্তি কেসে মিলেগা, তিনি প্রশ্ন করছেন আমার শান্তি কি করে হবে, জীবনে সুখ কি করে পাব, কি করে সুখ পাব, কালকে সুখ আমরা, হ্যাঁ নারদ ঋষি তিনি কি উত্তর দিচ্ছে, কি করলে পরে জীবনে আমার শান্তি সুখ পেতে পারব, তিনি তখন উত্তর দিচ্ছেন, বুঝতে পারছেন তো? তখন নারদ ঋষি উসকো উত্তর দেতে হে জীবন মে শান্তি সুখ পানা তো কেসে পা সকতে হে, উসকো কল সুনেঙ্গে কেসে জীবন মে হমে শান্তি সুখ মিলেগা, ঠিক হে, নিতাই গৌর প্রেমানন্দে হরি কৃষ্ণ হরি কৃষ্ণ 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 হরি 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 রাম হরি রাম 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 কৃষ্ণ কৃষ্ণ
हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण। भाई बोलो पिछले ताई गौर हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल ताई गौर हरि बोल हरि बोल हरि बोल ताई गौर हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल ताई गौर हरि बोल हरि बोल बोल हरि बोल गौर प्रेमानंद हरि हरि बोल हरि कृष्ण। धीरे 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 वही मठ धीरे धीरे चलता है।